अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उसामा। आप देख रहे हैं उसामा राजपूत फूड। आज मैं आपको पिज़्ज़ा सॉस की मुकम्मल रेसिपी बताने लगा हूँ। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरी वीडियो बताने लगा हूँ, पूरी वीडियो देखिएगा। चलो फिर शुरू करते हैं। तो ये आपने 5 केजी टमाटर ले लेना है, अच्छी तरह वॉश करने हैं। ये देख लें, 5 किलो टमाटर आपने अच्छी तरह वॉश करके दूसरे बर्तन में ऐड करेंगे। ये देख लें, एक बड़ा सा आपने बर्तन ले लेना, उसमें ये टमाटर डालेंगे वॉश करके, और 5 केजी इसमें पानी डालेंगे। और फ्लेम बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, मीडियम फ्लेम होना चाहिए आपका। अदरक आपने 150 ग्राम लेना है और लहसुन छिला हुआ 150 ग्राम लेना है। ये हरी मिर्च डंडियाँ काटी हुई तकरीबन 200 ग्राम उसके टमाटर के अंदर ऐड करेंगे। तो ये देख लें, हमने सारी चीज़ें डाल दी हैं। फ्लेम को ऑन कर देंगे और तकरीबन आधा घंटा इसे पकाएंगे और बाद में आपको बताते हैं। तो ये आप देख सकते हैं तकरीबन 20 मिनट के बाद ये आप लुक देख सकते हैं कितनी प्यारी निकल चुकी है। ये देख रहे हैं, थोड़ी सी गल चुकी है माशाल्लाह, खुशबू भी कितनी प्यारी आ चुकी है। और तकरीबन 15 मिनट और पकाएंगे। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं कितनी प्यारी खुशबू आ रही है। ये देख लें, हमारे टमाटर गल चुके हैं तकरीबन। अब फ्लेम को बंद कर देंगे। फ्लेम को बंद कर दिया। ये देख लें माशाल्लाह कितनी प्यारी खुशबू आ रही है। ऐसे ही लगता है अभी ग्राइंड भी नहीं किया हमने, ना मसाला कोई भी नहीं डाला है, खुशबू इतनी प्यारी आ रही है। अब इसे आधा घंटा ठंडा होने के रखेंगे, तकरीबन बाद में ग्राइंड करेंगे आपको। तो ये आप देख सकते हैं हमारी सॉस ग्राइंड हो चुकी है। अब इसे मसाले लगाएंगे, फ्लेम को ऑन कर देंगे, नीचे से मीडियम फ्लेम में पकाएंगे इसे। अब मसाले लगाने का वक्त हो चुका है। तो ये देख लें, हम सिरका ऐड करने लगे हैं। 250 ml लीटर सिरका ऐड करेंगे इसके अंदर। हम मसाले डालने लगे हैं। ये है दड़ा मिर्च, तकरीबन 4 टीस्पून होनी चाहिए दड़ा मिर्च। ये है ब्लैक पेपर, ये 2 टीस्पून होनी चाहिए आपकी। ये है नमक, नमक तकरीबन 2 टीस्पून होना चाहिए। ये है वाइट पेपर, वाइट पेपर भी तकरीबन 1.5 स्पून होना चाहिए आपका। ये है हल्दी, हल्दी तो माशाल्लाह आपका जायका टेस्ट चेंज ही कर देगी, हमारा चेंज ही कर देगी। ये 2 टीस्पून डालनी है। ये पाउडर मिर्च तकरीबन 4 टीस्पून ये भी डालनी है। ये दूसरी तरफ हमारे पास है ये चिकन पाउडर, ये भी 3 टीस्पून डालना है। ये भी, ये तिक्का मसाला, ये भी आपको रेसिपी बताएंगे कि तिक्का मसाला कैसे बनता है। ये भी आपने तकरीबन 5 टीस्पून डालने हैं अंदर। तो इसके अंदर थोड़ी सी मस्टर्ड पेस्ट ऐड करेंगे, थोड़ी सी की खुशबू इतनी प्यारी आ रही है। ये तिक्का मसाला चिकन पाउडर भी ऐड कर दिया इसके साथ, और अच्छे तरीके से इसे मिक्स करेंगे। ये थोड़ा सा पपरिका पाउडर भी ऐड करेंगे हमारी सॉस के अंदर। ये कलर इतना माशाल्लाह प्यारा कर देगा ना पपरिका पाउडर। आपने बस ½ टीस्पून इसके अंदर ऐड करना है बस। ये माशाल्लाह देखना कितनी प्यारी हमारी सॉस तैयार होगी इससे। तो ये इसके अंदर केचप भी ऐड कर सकते हैं। ये शंग्रीला की केचप, आप नेशनल की भी कोई भी ब्रांड की यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर थोड़ी सी ये भी डालेंगे, तकरीबन ½ कप इसके अंदर ऐड करेंगे। तो ये देख लें हमारी सॉस पक रही है। फ्लेम आपका बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, नीचे आहिस्ता आहिस्ता इसको हिलाएंगे। ये देख लें माशाल्लाह कलर भी आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर है इसका। इमली का पानी ऐड करेंगे, जो मसाले में ज़्यादा स्पाइसी नहीं हो जाती, ये करवाहट उसकी ख़त्म कर देगा। इसे स्पाइसी नहीं आपको सॉस लगेगी, इसके साथ बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। ये आपने ज़रूर ट्राई करनी है इसमें। और फ्लेम को नॉर्मल में पकाएंगे तकरीबन आधा घंटा। तो फाइनली हमारी पिज़्ज़ा सॉस बन के रेडी हो चुकी है। ये आप देख सकते हैं, इतनी थिक होनी चाहिए आपकी सॉस। अगर ज़्यादा होगी तो पिज़्ज़े के ऊपर सही लगेगी नहीं, इतनी थिक होनी चाहिए आपकी सॉस। ये देख लें माशाल्लाह कलर भी रेड हो चुका है, ऐसी रेड होना चाहिए आपका कलर भी। आपको थोड़ी सी समझ नहीं लगी तो दोबारा रिपीट कर सकते हैं। अगर तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दिएगा, क्योंकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ओके बाय।